Welcome back, dear viewers. So let's conclude the fourth unit with the second essay of your syllabus, which is by Gugiwa Thiang, and the title of the essay is The Language of African Literature. So Gugi is a very renowned African writer. How does in his writing he talks about that native language decolonized mind, and this is a very famous essay written by Gugi. So first we will talk about the introduction of the writer. So Gugiwa Thiang is a Kenyan writer who writes primarily in Gikuyu, that is native language of Africa. His works include novels, plays, short stories and essays. His short story The Upright Revolution, or Why Human Walk Upright, is translated into 90 languages from the world around. In his discourse on the language of African literature, Gugi makes the call to African writers to begin writing literature in their own languages. This discourse is taken from the book Decolonizing the Mind, The Politics of Language in African Literature. So the first para is just an introduction. Then we will talk about how a language is used by the colonizer. With special reference to his country, Africa, Gugi points out how the colonizers crush and destroy the original culture and history of the colonized countries. For this purpose, the colonizer imposes his language upon the colonized and makes them look at their own mother tongue as humiliating. जैसे ही colonizer rule करने के लिए दूसरी country में आता है, तो सबसे पहले वो उसकी language को ignore करके अपनी language को वहाँ पर preach करता है, अपनी language के through वो he wants to communicate with them. In Africa, the imperialism had controlled the economy, politics and cultures of Africa, while the Africans were trying their best to free themselves and their country from the Euro-American based stronghold. The author remarks the choice of language and the use to which language is put is central to people's definition of themselves. तो यहाँ पर गुगी कहता है कि जो language है वो हमारी अपने experience को develop करने में बहुत important role play करती है, और जो colonized लोग हैं क्योंकि वो colonizer की language को adopt करना शुरू कर देते हैं, तो वहीं पर उनकी जो personality है वो कहीं ना कहीं snub हो जाती है. तो ये एक तरीका है colonizer का language को use करने का in his colony. तो third para is about condition of African languages. Africa was divided into different languages of European powers. The condition was so deplorable that in the Conference of African Writers, there were books of great writers in European languages. Books in African languages were totally excluded. All the discussion was based on the works in English, though the debate was about African literature. अब ये बड़ा ironical है कि जो जिस कॉन्फ्रेंस की ये बात कर रहा है वहाँ पर बुक्स तो अफ्रीकन लैंग्वेज की टोटली एक्सक्लूड कर दी गई, जबकि वो चल रहा था अफ्रीकन लिटरेचर के बारे में डिबेट चल रही थी, लेकिन उसका मीडियम इंग्लिश था. तो इंग्लिश वाज अज्यूम्ड टू बी द नेचुरल लैंग्वेज ऑफ लिटरेरी एंड पॉलिटिकल मीडिएशन बिटवीन द अफ्रीकन्स एंड द कॉलोनाइजर्स. आयरोनिकली फ्रेंच लैंग्वेज वाज यूज्ड टू सेव स्पिरिट एंड स्टाइल ऑफ ओल्ड अफ्रीकन फेबल्स एंड टेल्स. The African proverbs and the other peculiarities of African speech and folklores were detested. The children were taught to use English and avoid their mother tongue. Writers like Chinua Achebe said, "I feel that the English language will be able to carry the weight of my experience." Thus, it was proved that language was the means of spiritual subjugation. What is spiritual subjugation? Subjugation हम बोलते हैं किसी के under होना, किसी का एक तरह से स्लेव होना. तो जब लैंग्वेज हमारी अपनी नहीं रहती, तो उस लैंग्वेज में हम जब कॉलोनाइज़र की लैंग्वेज को यूज़ कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वी फील लाइक स्पिरिचुअल स्लेव्स, राइट. तो यहाँ पर जो थर्ड पैरा है, इसमें हमने बात की है कि अफ्रीकन लैंग्वेज की कंडीशन क्या हो गई थी, कि अफ्रीकन लिटरेचर के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, लेकिन उसका मीडियम अफ्रीकन लैंग्वेज ना होकर वो इंग्लिश में है, ठीक है. तो नेक्स्ट वो बात करेगा कि कैसे उसका पर्सनल एक्सपीरियंस क्या था एज एन अफ्रीकन राइटर. द ऑथर हैड हिमसेल्फ एक्सपीरियंस्ड सच ह्यूमिलेशन इन वेरियस वेज. द लैंग्वेज ऑफ द अफ्रीकन चिल्ड्रन इन द कॉलोनियल स्कूल्स वाज नॉट द लैंग्वेज ऑफ देयर कल्चर. द कॉलोनाइजर्स कंट्रोल्ड द स्कूल्स इन अफ्रीका रन बाय द नेशनलिस्ट एंड इंग्लिश बिकेम द लैंग्वेज ऑफ फॉर्मल एजुकेशन. इन स्कूल्स स्पीकिंग ऑफ अफ्रीकन लैंग्वेजेस वाज डिक्लेयर्ड अ क्राइम. If anybody was caught speaking in his native language, he was given severe punishment or were heavily fined.
Literary education was determined by the dominant English language. In this way, the African children were taken away from their national history and culture. क्योंकि जो लैंग्वेज है उसी में हमारे कल्चर की जो लीगेसी होती है वो सेफ होती है और हमारी हिस्ट्री में उसी लैंग्वेज में मिलती है. तो जब अफ्रीकन चिल्ड्रन से उस लैंग्वेज को छीन लिया गया, उनसे ये फ्रीडम छीन ली गई कि वो अपनी लैंग्वेज में बात नहीं करेंगे, उनको इंग्लिश लैंग्वेज में ही बात करनी पड़ी. तो यहाँ पर गुगी अपने एक्सपीरियंस से बता रहा है कि कैसे दैट वाज अ काइंड ऑफ डिवेस्टेशन, ये एक डिस्ट्रक्शन थी उनके माइंड्स की. उनके माइंड के अंदर जो एक्सप्रेशंस उनके अंदर थे, इट वाज अ काइंड ऑफ डेड कॉल टू देम. एंड नेक्स्ट ही विल कॉल, नेक्स्ट पैरा इज़ अ सिंपल पैरा अबाउट इम्पॉर्टेंस ऑफ लैंग्वेज. और ये पैरा बहुत इम्पॉर्टेंट है इस पूरे क्वेश्चन में, क्योंकि हमें यहाँ पर बताना होगा कि लैंग्वेज का क्या रोल है. क्योंकि इससे पहले के पैराज में हमने बात की कि जो कॉलोनाइज़र थे वो इंग्लिश लैंग्वेज को फोर्सिबली इंट्रोड्यूस कर रहे थे करिकुलम में, और बच्चों को स्कूल में अफ्रीकन लैंग्वेजेस में बात करना बंद कर दिया था. कॉन्फ्रेंस हो रही थी अफ्रीकन लिटरेचर के ऊपर, लेकिन उसको डिस्कस किया जा रहा था इंग्लिश लैंग्वेज में. तो यहाँ पर बहुत ज़रूरी है इस चीज़ के बारे में बात करना कि लैंग्वेज का क्या रोल होता है. और मुझे लगता है इसमें हम अपने आप बहुत कुछ लिख सकते हैं, क्योंकि लैंग्वेज के बिना हम अपने एक्सपीरियंसेस को, अपने एक्सप्रेशंस को दूसरों तक नहीं पहुंचा सकते. आज अगर हम इस टाइम पर हम आपस में कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, अगर आप मेरी बात समझ पा रहे हैं, तो दैट इज़ ऑल्सो बिकॉज ऑफ लैंग्वेज. तो जो मीडियम मैं यूज़ कर रही हूँ वो मीडियम आपको समझ आ रहा है, तो कहीं ना कहीं आई एम एबल टू एक्सप्लेन द व्यू पॉइंट ऑफ दिस राइटर. तो उसमें हम मीडियम क्या ले रहे हैं, हमारा मीडियम लैंग्वेज ही है. तो ये नेक्स्ट पैरा हमारा इम्पॉर्टेंस ऑफ लैंग्वेज के ऊपर है. सो गुगी एम्फेसाइजेज इम्पॉर्टेंस ऑफ लैंग्वेज इन ह्यूमन एक्सपीरियंस एज अ मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन. लैंग्वेज हैज़ थ्री आस्पेक्ट्स. एज द लैंग्वेज ऑफ रियल लाइफ इट इज़ बेसिक टू होल नेशन. द सेकेंड आस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज एज कम्युनिकेशन इज स्पीच. एंड द थर्ड आस्पेक्ट इज़ द रिटन साइन, क्योंकि वो सबसे बाद में आता है. सबसे पहले लैंग्वेज क्या है, जो बच्चा घर में सीखता है बाई वे ऑफ इमिटेटिंग हिज एल्डर्स, हिज सीनियर्स इन द फैमिली. द रिटन वर्ड इमिटेट्स द स्पोकन वंस. सो लैंग्वेज इज दस इनसेपरेबल फ्रॉम आरसेल्स एज अ कम्युनिटी ऑफ ह्यूमन बींग्स विद स्पेसिफिक फॉर्म्स एंड करेक्टर, अ स्पेसिफिक हिस्ट्री एंड स्पेसिफिक रिलेशनशिप टू द वर्ल्ड. तो लैंग्वेज हमारी नीड है, हमारी नेसेसिटी है. तो इम्पैक्ट ऑफ फॉरेन लैंग्वेज क्या होता है एक लैंग्वेज के ऊपर. सो दस फॉर अ कलोनियल चाइल्ड. कलोनियल चाइल्ड कौन सा है, जो किसी दूसरे के रूल के अंडर है. द हार्मनी वॉज इरेवोकेबली ब्रोकन. द रिजल्ट वॉज डिसोसिएशन ऑफ द चाइल्ड फ्रॉम हिज नेचुरल एंड सोशल एनवायरनमेंट. तब जो कलोनियल चाइल्ड है उसको अपनी लैंग्वेज से दूर कर दिया गया, तो उसके अंदर जो यूनिटी थी, जो हार्मनी थी, वो ख़त्म हो गई. और एक तरह से उसका अब वो अपने ही सोशल और नेचुरल एनवायरनमेंट से दूर हो गया. दिस इज़ कॉल्ड कलोनियल एलियनेशन. यही वर्ड पहले के ऐसे में भी आया था. एलियनेशन होता है स्ट्रेंजनेस. तो वो इस रूल की वजह से, इस कॉलोनाइज़र के इम्पोजिशन की वजह से, उसके ने जो फोर्सिबली उसको लैंग्वेज बोलने के लिए मजबूर किया, उसकी वजह से उसके अंदर एक स्ट्रेंजनेस आ गई. द चाइल्ड नाउ ओनली सॉ द वर्ड एज सीन इन द लिटरेचर ऑफ द लैंग्वेज ऑफ अडॉप्शन. तो यहाँ पर इस पैरा में हम बात कर रहे हैं कि क्या असर होता है फॉरेन लैंग्वेज का एक नेटिव लैंग्वेज के ऊपर. जब एक बच्चा अपनी लैंग्वेज में बात नहीं कर पा रहा, तो वो दूसरी लैंग्वेज के थ्रू अपने कल्चर को देखना शुरू कर देता है, तो वो अपने ही कल्चर के लिए वो स्ट्रेंज हो जाता है, स्ट्रेंजर हो जाता है. एवरीथिंग केम फ्रॉम यूरोप एंड इट्स हिस्ट्री एंड कल्चर एंड द रेस्ट ऑफ द यूनिवर्स वाज सीन थ्रू इट. ऑन द अदर हैंड अफ्रीकन लाइफ वाज नॉट पॉजिटिवली रिप्रेजेंटेड टू अदर्स आउटसाइड अफ्रीका. अब जब वो अपनी लाइफ को अपने तरीके से ना देखकर दूसरों के तरीके से देखेगा, तो इसका क्या असर होगा. इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल आगे उसने दिया है कि सिडनी पॉइटर ने अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा है कि उसकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है दिस लाइफ. तो उसमें उसने अपना एक्सपीरियंस लिखा है कि उसने जो लिटरेचर अफ्रीका के बारे में पढ़ा था, तो उसको लगता था कि अफ्रीका का मतलब है स्नेक्स, कि अगर मैं अफ्रीका जाऊंगा तो वहाँ पर मुझे ऐसे स्नेक्स घूमते हुए मिलेंगे. वो वाइल्ड एनिमल्स की कंट्री है, वहाँ पर लोग जो हैं वो ट्राइबल वे में रहते हैं. तो वो वही इंप्रेशन उसके माइंड में था. लेकिन द मोमेंट ही विजिटेड टू अफ्रीका हिमसेल्फ, उसका एक्सपीरियंस बिल्कुल अलग था. तो इससे पहले उसने जो कुछ पढ़ा था वो अफ्रीका के बारे में दूसरे लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू था. तो यही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि सिडनी पॉइटर ने डिस्क्राइब किया हाउ अ रिजल्ट ऑफ द लिटरेचर ही हैड रेड ही हैड कम टू एसोसिएट अफ्रीका विद स्नेक्स.
So on arrival in Africa and being put in a modern hotel in modern city, he couldn't sleep because he kept on looking for snakes everywhere. So this is a funny example, but this is very crucial क्योंकि इसमें हमें यह पता चलता है कि कैसे जो representation है एक colonized country की, वो कैसे colonized country को European की आँखों में एक तरह से उसको हम कहेंगे कि degrade कर देती है. यहाँ पर मैं आपको एक और example बता दूँ. पंजाब यूनिवर्सिटी में रुबीना सेठी मैम ने एक बार अपने लेक्चर में ये बात बताई थी कि जैसे ही शी वेंट टू अब्रॉड फॉर सम काइंड ऑफ यू नो रिसर्च, तो वहाँ पर उन्होंने उनको एक बार पूछा गया था कि आप इंडियंस लोग कैसे जाते हो यूनिवर्सिटीज़ में, डू यू गो देयर ऑन योर एलिफेंट्स और डू यू गो बाय योर मोटर कार्स. तो शी वॉज क्वाइट शॉक्ड क्योंकि वो काफ़ी रुबीना मैम जस्ट यू नो बहुत पुरानी बात तो ये नहीं है लेकिन ये एक इंसिडेंट क्या दिखाता है कि उनके माइंड पर अब हम इंडियंस का क्या इम्प्रेशन है. तो ये कॉलोनाइज्ड कंट्री को जिस तरह से डिपिक्ट किया गया, तो अफ्रीकन्स को कैसे डिपिक्ट किया गया कि वो ट्राइबल्स हैं, स्नेक्स रहते हैं वहाँ पर, वाइल्ड एनिमल्स घूमते फिर रहे हैं वहाँ पर, डेंजर फॉर लाइफ है. तो ये चीज़ें जो हैं वो कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट करती हैं डीपली ऑन द मेंटेलिटी ऑफ नेटिव्स. In the last 20 years, there has been a unique literature, novels, stories, poems, plays written by Africans in European languages. This literature helped this class to explain Africa to the world. अब यहाँ पर ज़रूरत हुई Africans को foreign language को adopt करने की ताकि वो अपनी country की true picture को represent कर सकें पूरी दुनिया के सामने. The search for new audience was reflected in the quest for simpler forms, but this search was still within the confines of the languages of Europe and could only go up to that section of the upper class, the students and teachers, and not for the masses. तो नेक्स्ट बात होती है कि कैसे अफ्रीकन लैंग्वेजेस का एक अफ्रीकन राइटर्स का एक एफर्ट था कि उनकी लैंग्वेजेस को अलाइव रखा जाए क्योंकि बच्चों को ये बोलने पर पनिशमेंट मिल रही थी. तो फिर भी उन्होंने एक एफर्ट किया कि अफ्रीकन लैंग्वेजेस वर केप्ट अलाइव इन डेली स्पीच एंड इन पॉलिटिकल स्ट्रगल, प्रोवर्ब्स, स्टोरीज एंड रिडल्स. दिस क्लास क्रिएटेड सिंगर्स अमंग देमसेल्व्स एंड सैंग द ओल्ड सॉन्ग्स एंड कंपोज्ड न्यू वंस. A few writers like Obi Wali refused to join these European language speakers. He hoped that in future there will be conferences on African literature, African writing in African languages. The 20 years of dominance of literature in European languages and the African search for a break with new classical status raised the entire position of language of African literature. तो ये सारे African writers के effort थे जिन्होंने African languages को मरने नहीं दिया, ख़त्म नहीं होने दिया. यहीं से नेक्स्ट हमारा पैरा कनेक्टेड है कि कैसे नेटिव लिटरेचर की विक्ट्री हुई. इन स्पाइट ऑफ ऑल दिस द अफ्रीकन लैंग्वेजेस रिमेंड अलाइव एंड वर केप्ट गोइंग बाय द पेजेंट्री. पेजेंट्री बोलते हैं जो पेजेंट क्लास है, जो खेतीबाड़ी करते हैं. दे हैड नो कम्प्लेक्सेज अबाउट देयर लैंग्वेजेस एंड कल्चर. दे कंटिन्यू टू राइट इन फॉरन लैंग्वेजेस. द अफ्रीकन राइटर्स आर प्रेजिंग द रूलर्स वाया लैंग्वेज विच एक्सक्लूडेड द पार्टिसिपेशन ऑफ द पेजेंट्स एंड वर्किंग क्लास ऑफ इंपीरियलिस्ट कल्चर. Finally, the African revolutionary won. The Christian Bible became available in large quantity in African languages. Thus, the imperialists were happy to have the peasantry and the working class all to themselves. Another irony is that they did not produce African literature. Leopold Sedar Senghor, as a poet, politician, and cultural theorist, was honored by French Academy for his talented contribution to French literature. They developed a tradition of Afro-European literature. Written by Africans in European languages, their fertile imagination illuminated important aspects of African literature. Then the poet gives some personal experience. The author Googie himself began writing in Gikyu after 17 years of involvement in Afro-European literature. He had often been confronted with the question why he was writing in an African language. Chinua Achebe once decried the tendency of African intellectuals. Africa has had such a fate in the world that the very adjective African can call up hideous fears of rejection. तो क्योंकि African अपने आप में एक ऐसा adjective बन गया कि जिसकी connotation हो गई कुछ tribal लोगों के साथ, कुछ wild people के साथ, तो ये एक negative point रहा इसमें. तो इसीलिए इसी चीज़ को ब्रेक करने के लिए उन्होंने यूरोपियन लैंग्वेजेस में लिखा, बट दे नेवर लेट देम डिस्ट्रॉय देयर नेटिव लैंग्वेज.
The colonized Africa now realized that they cannot impose their languages forever. In school and colleges, the Kenyan languages were previously associated with backwardness, but when the Kenyans felt that their children should not grow up in the tradition of contempt for their own communities and history, it was like separating the mind from the body. They started to restore the children by writing in their own languages and thus developed the various African languages. तो कैसे उन्होंने अपनी language को develop करना शुरू किया? African languages addressing themselves to the lives of people became the enemy of a neo-colonial state. So the writers in the foreign languages began to reconnect themselves to the language and traditions of the peasantry and working class in Africa. So this was about the essay entitled The Language of African Literature. I hope this PDF might have helped you. Aur agar is PDF se aapko help mili hai, to please video ko like aur share zarur kar dijiye. Aur apne comments jo hain wo aap comment section mein likh sakte hain. Aur please channel ko subscribe kar dijiye. Thank you so much.